बच्चों, आज हम पढ़ेंगे ए से एफ से लेकर एन तक के फोनिक साउंड। एफ फॉर फिश, जी गोट, एच हॉर्स, आई इंक पॉट, जे जोकर, के काइट, एल लायन, एम मैंगो, एन नेस्ट। जो ये एम और एन में हम बताएंगे आपको कि ये प्रोनाउंस कैसे करना है। तो एम में जो है वो आपका मुंह बंद रहेगा, बस हनी बी वाला साउंड निकालना है। देखिए। फिर एन में हल्की सी आवाज़ बाहर आएगी, न।